दोस्तों मैंने मंगाया हूँ सैमसंग का डेटा केबल C2C जो मेरी ख़राब हो गई थी। अभी लोकल्स तो बहुत आती है, तो लेकिन हमने सोचा कि नहीं, गैलरी से डायरेक्ट ऑर्डर करके मंगा लेते हैं। मैंने ये 600 रुपीज़ में मंगाई है। मैंने ये अभी 2 दिन पहले ऑर्डर किया था मैंने सैमसंग की वेबसाइट पे जाके। लोकल लेने से अच्छा है 150 200 300 रुपये अच्छा देने से अच्छा है डायरेक्ट स्टोर से मंगाइए। मैंने मंगाया स्टोर से। ये देखिए, मैं आपको इसकी अनबॉक्सिंग करके दिखाता हूँ मैं आपको इसमें। ये देखिए, सैमसंग USB केबल, USB C to C 1 मीटर लेंथ है इसकी। और ये देख सकते हो आप, इसको हम अभी खोलते हैं। ये देखिए दोस्तों, ये देखिए, आप देख सकते हो क्वालिटी अच्छी है। आप भी मंगा के देख सकते हो। ओके, बाय।